अस्सलामुअलैकुम। आज से 30 मार्च के दौरान कलात, सिब्बी, कोलू, बारकान, नसीराबाद और लोरालाई समेत शुमाली बलूचिस्तान जबकि बलई और वस्ती पख्तूनख्वा के मकामी नदी नालों में तुग़यानी का खतरा। शदीद आंधी, झक्खर चलने, यालाबारी और बिजली गिरने के बाद कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचने का अंदेशा। पंजाब के वस्ती और शुमाली इलाकों में तेज़ से मूसलाधार बारिश, तेज़ हवाओं और यालाबारी से खड़ी फसलों को नुकसान पहुँचने का अंदेशा। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर मकामात पर मौसम खुश्क और रात से सुबह तक ज़्यादातर मकामात पर मतला जुज़वी अब्र आलूद रहा। तहम गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जुनूब मगरबी शुमाली बलूचिस्तान में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश भी रिकॉर्ड की गई। सबसे ज़्यादा बारिश बलूचिस्तान में तुरबत के मकाम पर 26 मिलीमीटर, जबकि गवादर में 18, जीवानी में 12 और पसनी पंजगूर के इलाकों से भी बारिश की इतलात मौसूल हुई। गुज़श्ता रात सबसे कम दर्जा हरारत लेह में -3 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि बगरोट और अस्तौर में 4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। वफाकी दौलतकुमर इस्लामाबाद में 13, लाहौर में 18 और कराची में 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ, जबकि पेशावर में 16 और क्वेटा में 13 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। मुजफ्फराबाद में 11 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड हुआ। ताज़ा तरीन सैटेलाइट इमेज पर नज़र डालें तो इस वक्त भी बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब, पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में कहीं हल्के कहीं गहरे बादल मौजूद हैं। कोह सुलेमान पर डेवलपमेंट का आगाज़ हो चुका है। इसके अलावा मगरबी पट्टी पर, जिसमें कोह सुल्फैद के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर गरज चमक के बादल मौजूद हैं जो कि आगे की तरफ हरकत कर रहे हैं और ये बादल आगे मजीद फैलेंगे। शाम रात से कल सुबह तक कई वस्ती और शुमाली इलाकों में बारिश का सबब बनेंगे। अगर हम मिडल ईस्ट के इलाकों की तरफ बढ़ें और लाइटनिंग रडार को देखें तो इस वक्त भी यमन और ओमान के मुख्तलिफ इलाकों के अलावा ईरान और अफगानिस्तान के इलाकों में गरज चमक के बादल मौजूद हैं, जबकि बाज़ मकामात पर बारिश का सिलसिला भी जारी है। अगर हम सैटेलाइट इमेज को देखें तो अक्सर मकामात पर इस वक्त आपको मतला साफ दिखाई दे रहा है, लेकिन कुछ मशरक़ी यमन और ओमान के इलाके शामिल, इसके अलावा ईरान, अफगानिस्तान के इलाकों पर बादल मौजूद हैं। मौसमी सिस्टमों पर नज़र डालें तो एक नया मगरबी निज़ाम इस वक्त अफगानिस्तान और ईरान के मुल्क कई इलाकों पर मौजूद है, जबकि एक सर्कुलेशन पंजाब पर देखा जा सकता है। एक सर्कुलेशन भारतीय शुमाली इलाकों पर मौजूद है, जबकि एक सर्कुलेशन शुमाल मशरकी भारत के इलाकों पर देखा जा सकता है, जबकि एक सर्कुलेशन जनूब मशरकी भारत पर, जबकि एक आसाम के इलाकों पर देखा जा सकता है। भारत के इलाकों पर मौजूद जो सर्कुलेशन है इनसे छोटी छोटी ट्रफ्स भी बनी हुई हैं, जिसके सबब से इन इलाकों में बादल बनने का सिलसिला जारी है। बाज़ मकामात पर बारिश भी रिकॉर्ड की जा रही है। एक एंटी साइक्लोन खलीज बंगाल में और एक एंटी साइक्लोन आप बहिर अरब में देख सकते हैं, जबकि एक हाई प्रेशर जो है वो इस वक्त हमें सऊदी अरेबिया के इलाकों पर देखने को मिल रहा है। ये आर्जी है, मुस्तकिल यहाँ पर रहने वाला नहीं है। आने वाले दिनों के दौरान जैसे ही मगरबी सिलसिले फिर से असरअंदाज होंगे तो ये हाई प्रेशर यहाँ से आपको हटता दिखाई देगा। इन तमाम तर मौसमी सिस्टमों के ज़ेर असर अगले 24 घंटों के दौरान क्या मौसमी सूरत हाल रहेगी, इस पर बात करें तो आगाज़ पख्तूनख्वा से करेंगे तो चित्राल, दीर, बनीर, मलम जब्बा, नारान, कागान, बटग्राम, कोहिस्तान, शांगला, इसके अलावा बात की जाए एबटाबाद, नथिया गली, हज़ारा, कोहिस्तान, सवाबी, हरीपुर के इलाके शामिल हैं। पेशावर, लंडी, कोतल, तुरखम, पाड़ा, चिनार, महमद, खैबर के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा कुहाट, लक्की मरवत, बन्नू, हंगू, इसके साथ साथ टांक, मिकीन, वज़ीरिस्तान, डेरा इस्माइल खान, लक्की मरवत के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बादल बनने कहीं हल्की कहीं मुतदिल तो कहीं तेज से मूसलाधार बारिश, यालाबारी का इम्कान भी मौजूद रहेगा। बाज़ मकामात पर खामोश बारिश भी वक्फे वक्फे से यहाँ पर जारी रह सकती है। गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर के तमाम इलाकों में गिलगित, अस्तौर, हुंजा, चिलास, सकरदू, इसके अलावा गांचे, शिगर के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा बात करें हम रावलाकोट, मुजफ्फराबाद, वादी नीलम के इलाके शामिल हैं। अनंतनाग, श्रीनगर, बांदीपुरा, बारामूला, कपवाड़ा, कोटली, मीरपुर, शुपैया, इसके साथ साथ अगर बात करें हम अखनूर की, जम्मू डिवीज़न के जितने इलाके शामिल हैं इन इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। पंजाब की बात की जाए तो वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, इसके अलावा खुशाब, मियांवाली, भक्खर, लिया, इसके साथ तलागंग के इलाकों की बात की जाए, इसके अलावा झेलम, नारोवाल, सियालकोट, गुजरात, हाफिजाबाद, मंडी बहाउद्दीन, लाहौर, शेखुपुरा, ननकाना साहब के इलाके शामिल हैं। गुजरांवाला, कमुकी के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा कसूर, उकाड़ा, पाक पत्तन, झंग, टोबाटेक, सिंघ, चिन्योट के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि सहीवाल, इसके अलावा टोबाटेक, सिंघ और खानेवाल के इलाके
शामिल हैं। कोटद्दू, डेरा गाजी खान, इन इलाकों में भी बाज़ मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर यालाबारी के इम्कानात भी मौजूद रहेंगे। जबकि रात से कल सुबह तक मुल्तान, विहाड़ी, लोधरा, मुजफ्फरगढ़ के इलाकों के अलावा डेरा जिसके साथ हमारे राजनपुर, रहीम यार खान, बहावलपुर के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बहावल नगर के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर भी कहीं कहीं आंधी के साथ चंद एक मकामात पर बारिश देखने को मिल सकती है। लेकिन वस्ती और शुमाली पंजाब, पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के ज़्यादातर मकामात पर बारिश के इम्कानात मौजूद होंगे। क्वेटा, योब, मूसा खेल, शिरानी, बारखान, कोल्हू, डेरा बुगटी, लोरालाई, हरनाई के इलाके शामिल हैं। मस्तोंग, कलात, इन इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। जबकि बाकी इलाकों में हल्के फुल्के बादल रहेंगे। किसी खातर का बारिश की तवक्को नहीं है अगले 24 घंटों के दौरान, यानी कल दोपहर तक सिंध के भी ज़्यादातर मकामात पर कोई खातर खा एक्टिविटी हो इसका इम्कान नहीं। गहरे बादलों से रिमझिम बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर मकामात पर बारिश का इम्कान कल दोपहर के बाद से 30 मार्च के दौरान यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर बाज़ मकामात पर तेज़ बारिश भी हमें नंगर पार्कर समेत मशरकी जो जनूब मशरकी सिंध के इलाके हैं यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है। अगर हम यहाँ पर बात करें एक सिलसिले की, जो सिलसिला असर अंदाज होगा अप्रैल के पहले हफ्ते के दौरान, तो ये सिलसिला काफ़ी ताकतवर जो है वो होता नज़र आ रहा है, मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर रहा है, जिस बारे हम आगे चलकर बात करते हैं। पहले 29, 30 और 31 मार्च की बात कर रहे हैं, तो ये सिलसिला फ़िलहाल 31 मार्च तक बरकरार रहेगा। 1 अप्रैल से ही नया सिलसिला पहुंच जाने के इम्कानात मौजूद हैं, जो कि 5 अप्रैल तक चल सकता है। ये एक तवील सिलसिला साबित हो सकता है। और मौसम गर्मा, क्योंकि आपको मालूम है, पहले भी आगाह कर चुका हूं कि अप्रैल से मौसम गर्मा का बाकायदा आगाज़ हो जाता है। अभी जो 31 मार्च तक है ये मौसम बहार में शुमार होता है, लेकिन अप्रैल से मौसम गर्मा आ जाता है। अप्रैल, मई और जून, इसकी हतमी अपडेट इंशाअल्लाह कल या परसों आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूँगा। उस पर वर्क जारी है, जल्द ही आपके साथ जो है वो अपडेट पेश की शेयर की जाएगी। अगर फ़िलहाल 29, 30 और 31 मार्च की बात करें तो क्वेटा किला, सिलफुल्ला किला, अब्दुल्ला, पिशीन के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा योब, मूसा खेल, शिरानी, बारखान, कोल्हू, सिब्बी, लोरालाई, हरनाई, बोलान, कलात और आसपास के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर बारिश के इम्कानात मौजूद होंगे। जबकि 29 और 30 को ज़्यादातर जनूबी इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा, लेकिन 31 मार्च को एक बार फिर बादलों की आमद का सिलसिला यहाँ पर जारी होगा, जिसमें नौकंडी, दालबंदीन, वाशिक, तुरबत, गवादर, पंजगूर, इसके अलावा खुजदार के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में एक बार फिर जो है वो 31 मार्च को कुछ मकामात पर हमें बारिश देखने को मिल सकती है। जबकि 1 से लेकर 4 अप्रैल के दौरान यहाँ पर जो बलूचिस्तान के इलाके हैं यहाँ पर अक्सर मकामात पर हमें बारिश देखने को मिलेगी और भारी बारिशों का इम्कान भी मौजूद है। कई मकामात पर सिदाबी सूरत हाल हमें देखने को मिल सकती है। बात करें पख्तूनख्वा के इलाकों की, अगले 24 घंटों के दौरान बारिश का इम्कान मौजूद है। 29, 30, 31 के दौरान भी यह सिलसिला यहाँ पर जारी रहेगा, जिसमें पख्तूनख्वा के तमाम इलाके शामिल हैं। डेरा इस्माइल खान से लेकर चित्राल तक ये जितने इलाके हैं, पिशावर, कुहाट, लक्की मरवत, एबटाबाद, नथिया गली, सवाबी, हरीपुर, मानसहरा, मिंगोरा, वजीरिस्तान, लंडी कोतल, तूर, खमपाड़ा, चिनार, बन्नू, हंगू, इन तमाम इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में भी 29, 30, 31 मार्च के दौरान बादल बनने, बारिश के इम्कानात तमाम इलाकों में मौजूद रहेंगे। यहाँ पर कहीं हल्की, कहीं मुतदल तो कहीं तेज़ बारिश और चंद एक मकामात पर, जिसमें जनूबी कश्मीर के इलाके शामिल हैं, जम्मू डिवीज़न, मुजफ्फराबाद, मीरपुर, अखनूर के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर बाज़ मकामात पर यालाबारी भी रिकॉर्ड हो सकती है, जबकि बुलंद पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान भी मौजूद है। पंजाब की बात की जाए तो पंजाब के भी अक्सर मकामात पर 29, 30, 31 के दौरान भी बारिश का सिलसिला जारी रहेगा, जबकि 29 और 30 के दरमियान ये सिलसिला जनूबी पंजाब के भी ज़्यादातर इलाकों में हमें देखने को मिल सकता है। इसके बाद जो 1 अप्रैल से लेकर 5 अप्रैल के दौरान सिलसिला असरअंदाज होगा, उससे भी पंजाब के तमाम इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। अगर सिंध की बात की जाए तो सिंध में फ़िलहाल अगले 24 घंटों के दौरान बादल रहेंगे, रिमझिम बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन 29 और 30 के दरमियान यहाँ पर बादल बनने, बारिश का इम्कान मौजूद है, जिसमें थरपारकर के इलाके शामिल रहेंगे, उमरकोट, इस्लामकोट, मीरपुर खास के कुछ इलाके शामिल हैं। इसके अलावा खैरपुर, सांगड़, सखर, घोटकी के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में भी कहीं कहीं बारिश हो सकती है, जबकि कोह की थर पर होने वाली डेवलपमेंट शुमाल मगरबी सिंध के इलाकों में भी कहीं कहीं बारिश का सबब बन सकती है। अब बात करते हैं, अगर इस मैप को देखें तो 1 से लेकर 5 अप्रैल तक की जो मौसमी सूरत हाल है उसको देखें तो यहाँ पर कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में ही इस सिलसिले से भारी बारिशों का इम्कान दिखाई दे रहा है। अगर ये सूरत हाल बनती है तो यहाँ पर तकरीबन बाज़ मकामात पर 50 मिलीमीटर से ज़्यादा भी बारिश रिकॉर्ड
हो सकती है, लेकिन अभी इसमें बदलाव जारी है। जैसे जैसे तस्वीर वाज़ेह होगी इस पर जो है वो आपके साथ बात करते रहेंगे। रोज़ाना की बुनियाद पर इस पर अपडेट जारी रहेगी। बलूचिस्तान के तमाम इलाकों में उस सिलसिले से बारिश के इम्कान मौजूद हैं। पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों के साथ साथ यहाँ पर पंजाब के भी तमाम इलाकों में तेज़ से मूसलाधार और बाज़ मकामात पर शदीद मूसलाधार बारिशों का इम्कान मौजूद रहेगा। गरज चमक के तूफ़ान तश्कील पाएंगे और कई मकामात पर यालाबारी भी रिकॉर्ड की जाएगी और एक बार फिर आपको मौसम ठंडा होता दिखाई देगा। इसके बाद भी अप्रैल के आने वाले दिनों के दौरान भी वक्फे से मगरबी सिलसिले असरअंदाज होते रहेंगे, जिस बारे आपके साथ अपडेट का सिलसिला जारी रहेगा।